شرقت نفسي بنور من فؤادي. الحمد لله سبحان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وسندنا وحبيبنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سبحان الله وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين سبحان الله وقال النبي صلى الله عليه وسلم إنما الأعمال بالنيات أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم آمنت بالله صدق الله مولانا العظيم وبلغنا رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم يا رب صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم والحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال مقتحمين رب زدني علما وارزقني فهما صلى الله عليه وسلم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد हम सब लोग असहुल कुतुब बादा किताबिल्ला सही बुखारी शरीफ के आखिरी सबक में शिरकत के लिए हाजिर हुए हैं। अल्लाह पाक हम सब का आना कबूल फरमाए। आमीन आमीन। और अल्लाह पाक हम सब का नाम हदीस पाक के
طالب علم میں لکھ لے. آمین. حدیث کیا ہے اس کا کیا ادب ہے اور کیا مقام ہے اس بارے میں ایک دو باتیں عرض کر کے اس آیت کریمہ اور اس حدیث پاک کی طرف میں آؤں گا جس کی میں نے تلاوت کی. حدیث پاک نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ارشادات اور اعمال کا نام ہے. حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے ارشادات منقول اور آپ کے اعمال جس علم میں منقول ہوں گے اس کو علم حدیث کہا جائے. علم حدیث ایسا علم ہے کہ قرآن پاک کے کسی حکم پر اس وقت تک عمل نہیں ہو سکتا جب تک کہ اس حکم کے ساتھ احادیث کو ساتھ شامل نہ کرے. احادیث کو ساتھ شامل کریں گے تو اللہ کے حکم پر عمل کرنا ممکن ہوگا, اور جب تک احادیث ساتھ شامل نہیں ہوں گے اس وقت تک کسی بھی حکم پر آپ عمل نہیں کر سکتے. نماز کا حکم کس قدر اہم ہے, حق تعالیٰ جل شانہ نے جب نماز کا حکم دیا تھا دینا تھا تو سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کو آسمان پر بلایا, لیکن قرآن پاک میں جو حکم ہے وہ صرف اتنا ہے, اقیم الصلاۃ, نماز قائم کرو, نماز پڑھو. نماز کیسے پڑھنی ہے, نماز کے کیا ارکان ہیں, کیا شرائط ہیں, کون کون سی چیزیں نماز کے اندر سنت ہیں, کون کون سی چیزیں نماز میں مستحب ہے, کون کون سی چیزیں آداب میں سے ہیں, یاد رکھیں کہیں قرآن میں اس کا ذکر نہیں. آپ نماز نہیں پڑھ سکتے تا وقت کے احادیث کو ساتھ شامل نہ کریں. اسی طرح حکم دیا آپ اس زکات ادا کرو, کس مال میں زکات واجب ہے, کتنی واجب ہے, کب ادا کرنی ہے, کون کون سے مالوں میں زکات ہے اور کون کون سے مال زکات سے گزرتا ہے, قرآن میں کئی مشکل ہوئی. عقیم الصلاۃ پر عمل نہیں ہو سکتا, آپ الزکات پر عمل نہیں ہو سکتا جب تک کہ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے ارشادات آپ کا ساتھ شامل ہو. بلکہ میں تو یہ کہوں گا کہ قرآن کا قرآن ہونا ثابت نہیں ہو سکتا جب تک کہ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے ارشادات کا ایمان ہو. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر وحی کے وقت ایک خاص قسم کی حیت ہو جاتی تھی, خاص کیفیت ہو جاتی تھی. سخت سردیوں کے موسم میں بھی سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی پیشانی مبارک پر پسینہ آ جاتا اور موتیوں کی طرح قطر جب دیتے. ایک صحابی رضی اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں حضور علیہ السلام کی ران میری ران کو پرکھی ہوئی تھی, کتنے میں وہی کا سلسلہ شروع ہو گئی. پہلے آپ کی ران کا پتہ نہیں تھا گرکی ہوئی یا نہیں رکھی, جب وہی کا سلسلہ شروع ہو گیا فرمایا یوں محسوس ہوتا تھا جیسے کسی نے پہاڑ ڈال دیا. اللہ پاس بیٹھے ہیں
इसके बावजूद हुजूर अलैहिस्सलाम को जिब्राइल अमीन वही देकर वही सुना के चले गए, लेकिन जिनकी रान पर रान मौजूद है उनको पता नहीं कि जिब्राइल क्या आए थे, क्या कह रहे थे। हुजूर अलैहिस्सलाम बताते थे कि जिब्राइल अमीन आए और अल्लाह का ये पैगाम सुना के गए। अगर हुजूर अलैहिस्सलाम ना बतलाते उम्मत को कैसे चलता कि कुरान ये है। तो कुरान पर अमल हदीस पाक के बगैर मुमकिन नहीं। इसी तरीके से कुरान का सबूत हदीस पाक के बगैर मुमकिन। बल्कि अगर ये कहा जाए कि अमली जिंदगी को देखा जाए तो हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात कुरान से भी मुकद्दर। आप कहेंगे वो कैसे? उम्मत में नमाज दो वक्त की याद रखें मेराज से पहले से मौजूद है। मेराज की याद पांच नमाजें हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह ने याद समझी। लंबा किस्सा है। नमाज से पहले वुजू किया जाता है। पूरी उम्मत का इजमा है कि कोई नमाज बगैर वुजू के नहीं पढ़ी, ना हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ना हजरत से होगा। लेकिन अगर आप कुरान को उठा के देखें तो याद रखें कुरान पाक में वुजू का हुक्म सूरह माईदा में मौजूद है। और सूरह माईदा ये मदनी सूरतों में से है। नमाज पहले लाज़िम हो चुकी है लेकिन वुज़ू का हुक्म मदीना मुनव्वरा में आ रहा है, लेकिन इसके बावजूद उम्मत में कोई नमाज वुज़ू के बगैर नहीं पढ़ी गई। उम्मत में जो वुज़ू आया याद रखे हुज़ूर अलैहि सलाम की तालीमा से। और भी बेशुमार इसकी मिसालें हैं। और हदीस पाक का अदब क्या है? हजरत सहाबा रिज़वानुल्लाह ताला अलैहिम अजमईन की क्या हालत और कैफियत होती थी जब हुज़ूर अलैहिस्सलाम की मजलिस में तशरीफ फरमा थे। एक सहाबी रज़ियल्लाहु ताला नकल करते हैं कि आपकी मजलिस में जब हजरत सहाबा बैठते थे तो उनकी कैफियत ये होती थी गोया के उनके सरों पर परिंदे बैठ गए। एक आदमी के सर पर चिड़िया बैठ गए, बुलबुल बैठ गए, कबूतर बैठ गए। और वो आदमी ये चाहे कि ये उड़े नहीं, तो मैं आपसे पूछता हूं वो आदमी इंतहाई सुकून के साथ बैठेगा, किसी किस्म की कोई हरकत उसके जिस्म के अंदर मौजूद नहीं होगी। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मजलिस में हजरात सहाबा जब बैठते थे उनकी कैफियत भी यही होती। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक मजलिस तो वो होती थी जिसमें हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तशरीफ फरमा होते थे, वो आपकी हकीकी मजलिस। और आज की ये मजलिस जिसमें बुखारी शरीफ का आखिरी सबक हम सब सुनेंगे, इसमें अगर कि हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम खुद तशरीफ फरमा तो नहीं है, लेकिन इसके बावजूद हजरात मुहद्दिसीन ने इस मजलिस को हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मान की मजलिस करार दी।
इसलिए कि जिस मजलिस में आप खुद तशरीफ फरमा होते थे उस मजलिस के अंदर भी याद रखें इन्हीं अहादीस का तज़किरा होता था जो बुखारी में है, मुस्लिम में है, अबू दाऊद में है, नसाई शरीफ में, यही फरमान है जिसको हजरत हजरत सहाबा ने बनाया। और आज की ये मजलिस इसके अंदर भी ऐसा ही होगा, अबू अलैहिस्सलाम के इरशादात पढ़े जाएंगे। तो जो अदब हुज़ूर अलैहिस्सलाम की अपनी मजलिस का है वो ही अदब हुज़ूर अलैहिस्सलाम की मार्जिन है। हज़रत इमाम मालिक रहमतुल्लाह के बारे में लिखा है कि जब हदीस पाक का दर्स देने के लिए आते गुस्ल करते नया जोड़ा पहनते सर मुबारक पर पगड़ी से जाते खुशबू लगाते और खुशी खुशी तशरीफ लाते कि हुज़ूर अलैहिस्सलाम की मान में मजलिस मुझे नसीब हो। सुभान अल्लाह। चुनांचे हर रोज का मामूल था कभी तीन घंटे सबक कभी दो घंटे सबक मुसलसल होता था। हर रोज ये कैफियत होती थी कि चेहरे पर एक चमक धमक होती थी। एक दिन ऐसा हुआ सबक पढ़ा रहे हैं बार बार चेहरे का रंग बदल रहा है, चेहरे पर तवय्युर आ रहा है जैसे कुछ सख्त तकलीफ हो। शिगिर्दों को सबक के दौरान तो जरूरत न हुई, सबक जब खत्म हो गया पूछा कि हजरत आज हम महसूस करते थे कि जनाब को जैसे कोई तकलीफ हो चेहरे के रंग बदल रही थी बार बार। इस पर इमाम मालिक रहमतुल्लाह ने इरशाद फरमाया मियां इधर आओ। आगे पीछे आए कहा मेरा कुर्ता उठा के देखो। जब कुर्ता उठा के देखा तो एक बिच्छू था और पूरी कमर याद रखें दंग दंग के उसमें सुर्ख हुई हुई थी, सूजी हुई थी। और बिच्छू के काटने से जो तकलीफ होती है वो ही जानता है जिसको कभी वास्ता पड़ा हो। अल्लाह हम सब की हिफाजत ने अर्ज किया कि हजरत दो घंटे से हम ये महसूस कर रहे हैं जब आपको ये तकलीफ महसूस हुई थी उसी वक्त क्यों नहीं फरमा दिया, हम उसी वक्त भी सुमार रहते। इरशाद फरमाया जब मैंने सबक शुरू किया था उस वक्त तक मुझे भी एहसास नहीं था लेकिन जब मैं सब शुरू कर बैठा अब उसके बाद मुझे पता चला कि कोई चीज काट रही। फरमाया मैंने अदब के खिलाफ समझा कि हदीस पाक का सबक बन करके मैं किसी और काम में आऊं। अल्लाह तो बस यही गुजारिश है जब हदीस पाक का सबक आप हजरात के सामने शुरू हो हमारा मोबाइल भी नहीं बोलना चाहिए और ना हमारी तवज्जो किसी और तरफ होनी चाहिए, मुकम्मल तवज्जो हुज़ूर अलैहिस्सलाम के इशारात पर। और हदीस पाक का दर्स जब किसी का शर्फ कबूलियत पाता है उसकी कुछ हालत और कैफियत और ही होती है। मेरे वालिद वाजिद हजरत अक़दस मौलाना मुफ्ती अब्दुल सत्तार साहब सबका रहमतुल्लाह अलैह एक दिन घर बैठे थे हदीस पाक के सबक का तज़किरा शुरू हुआ, इरशाद फरमाया कि जिस दौर में मैं हदीस पढ़ाया करता था हमारे जामा ख़ैर मदारिस की जो दार हदीस है मुहद्दिसीन के लिए जो मसनद बनाई गई है वहां तक पहुंचने के लिए पहले गली में दाखिल होना पड़ता है, आखिर में जाकर दरवाजा है फिर मुहद्दिसीन से जाकर हदीस पढ़ाता है। इशार फरमाया कि जब मैं हदीस पढ़ाया करता था दार हदीस की गली में कदम रखते ही फौरन एक भीनी भीनी खुशबू महसूस होनी शुरू हो जाती थी। सुभान अल्लाह। और फरमाया जब तक सबक होता रहता था मुसलसल वो खुशबू आती रहती थी, जब सबक खत्म करके दार हदीस वाले हिस्से से मैं बाहर निकल जाता अब खुशबू आनी बंद होती थी। पता है ये कौन सी खुशबू है? सुभान अल्लाह। ये वही खुशबू है जो सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जिस्म मुबारक से आया करती थी। सुभान अल्लाह।
सलाम जिस गली से गुजर जाते थे वो गली बहना शुरू हो जाती थी। हजरत के सहाबा अंदाजा करते थे कि सरकार के यहाँ से गुजर हो। जिनका सबक अल्लाह के यहाँ शर्फ़े कबूलियत पाता है, याद रखें हुज़ूर अलैहिस्सलाम की जुबान मुबारक से निकले हुए अल्फाज से भी उनको वही खुशबू महसूस होती है जो हुज़ूर अलैहिस्सलाम को जिस मुबारक है। इमाम बुखारी रहमतुल्लाह ने अपनी किताब का इफ्तिताह जिस हदीस पाक से किया वही हदीस मैंने तिलावत की है। इन्नमल आमालु बिन्नियात। जनाब सिद्दीकी साहब तशरीफ ले आए हैं, असल बयान तो इन हजरात का होगा, मैं तो सबक पूरा करने के लिए बैठ गया हूं। हमें तो बयान का तरीका भी नहीं आता और इसमें लतीफा भी है। हमारे वहां खैर मदारिस में हफ्ते वाले दिन जमात वाले साथी गश्त करते हैं। एक दिन वो मेरे पीछे पड़ गए कि तुम्हें बयान करना। काफी मैंने जान छुड़ाई लेकिन वो हमारे साथ फरमाया करते मौल नजीरा मुसाद रहमतुल्लाह जामिया मुदादिया फैसलाबाद वाले, वो फरमाते हैं कि इनकी मिसाल मसूबे किसी है, चिमट जाए तो छोड़ता नहीं। काफी मैंने बातें की बात आर दिल आकर मैंने कहा भी वो मुझे बयान का तरीका नहीं आता और बिलखसूस जो तब्लीगी बयान हो तो बिल्कुल नहीं आता, तो इसलिए मेहरबानी कह रहे हैं किसी और। तो उनमें से एक साथी कहने लगा चलो आप बैठ कर ना यही कह देना कि मुझे बयान का तरीका नहीं आता। अब इसका तो कोई जवाब नहीं था। अब मुझे फिर से चुप करना पड़ा। ईशा की नमाज से फारिग हुए उन्होंने मिंबर बिछाया हुआ था, बैठ गया मैं भी। खुतबा पढ़ा, खुतबा पढ़ने के बाद सबसे पहली बात मैंने यही की, मैंने कहा साथियों से मैंने उधर किया था कि मुझे बयान का तरीका नहीं आता, तो एक साथी ने कह दिया कि तुम बैठ के यही कह देना कि मुझे तरीका नहीं आता, लिहाजा सब साथियों के सामने मैं कह रहा हूँ कि मुझे बयान का तरीका नहीं आता, इसलिए मेरा काम पूरा हो गया मैं जाता हूँ। أشرقت نفسي بنور من فؤادي.